तो यहाँ पर सुबह से मुझे परेशान करके रखा है, मेरे मोबाइल फोन की आवाज बिल्कुल भी नहीं आ रही है। मैंने हर सेटिंग कर दी लेकिन मेरे मोबाइल फोन की आवाज बिल्कुल भी नहीं बढ़ रही है। तो दोस्तों सेम यही प्रॉब्लम इस टाइम बहुत सारे मोबाइल फोन यूजर्स के साथ आ रही है, उनके मोबाइल फोन में आवाज बिल्कुल भी नहीं आ रही है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का फोन क्यों ना हो, सैमसंग का हो, रियलमी, ओप्पो, वीवो, टेक्नो, इन्फिनिक्स, मोटरोला या वन प्लस का फोन क्यों ना हो, तो चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का कोई सा एक मॉडल का फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके मोबाइल फोन में भी आवाज की प्रॉब्लम आ रही है, आपके फोन में भी आवाज नहीं आ रही है, स्पीकर की आवाज बहुत ही कम आ रही है, तो आज की इस वीडियो में आपको टोटल 3 ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूं। अगर आपने भी ठीक इन्हीं 3 सेटिंग्स को एनेबल कर दिया तो गारंटी के साथ कहता हूं, लाइव प्रूफ के साथ आपकी आंखों के सामने आवाज की इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। तो ये आ गया मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि मोस्ट हेल्पफुल वीडियो आप सभी के लिए होने वाली है। तो यहां पर आपको अपने मोबाइल फोन को सबसे पहले ऊपर से नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। तो जैसे आप स्क्रॉल करेंगे यहां पर आपको चेक करना है कहीं आपके मोबाइल फोन में डू नॉट डिस्टर्ब ये चांद टाइप का आइकन है, इसको आपको कहीं एनेबल तो नहीं हो गया। अगर एनेबल हो गया तो आपको इसको ऑफ कर देना। तो सबसे पहली सेटिंग आपको ये करनी है। दूसरी सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आएगा। तो यहां पर आपको स्क्रॉल करना है, आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। यहां पर वॉलपेपर का, होम स्क्रीन का, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस को, तो आपको नीचे को साउंड एंड वाइब्रेशन को, तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन के आइकन पर क्लिक करना है। तो यहां पर आपको स्क्रॉल करना है, मीडिया को 100% करना है, उसके बाद आपको रिंगिंग ट्यून को 100% करना है, नोटिफिकेशन को 100% करना है, अलार्म को 100% कर देना है। तो जैसे ही 100% करेंगे उसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। इतनी सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग क्या करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन में वापस से सेटिंग्स को ओपन करने के बाद सेटिंग के टॉप करने पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा, RESET, आपको रिसेट लिखे सर्च कर देना। वो ध्यान रहे यहाँ पर आपने अपने मोबाइल फोन को रिसेट नहीं मारना है। जैसे ही आप रिसेट लिखे सर्च करेंगे तो आपके सामने 5-6 ऑप्शन आएंगे। तो आपको रिसेट सेटिंग या रिसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करने के बाद रिसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। अब जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी बटन या पिन रखोगे उसको लगा देना है। तो जैसे ही आप लगा देंगे अगेन ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में रिसेट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको रिसेट सेटिंग पर क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल फोन की सेटिंग रिसेट हो रही है। बाकी आपके फोन में कोई भी डेटा अपडेट होगा, आपको बता रहा है सिस्टम सेटिंग है भी रिसेट। तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रिसेट होगी उसके बाद अब आप अपने मोबाइल फोन में कोई भी म्यूजिक चलाए, यूट्यूब चलाए, किसी को कॉल करे तो 100% आपकी जो वॉल्यूम की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी, आपके मोबाइल फोन में बढ़िया तरीके से आवाज आने वाली। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब कराना बोलिए। थैंक यू।